हेलो दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर नदीम खान। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपको बताऊँगा एक कफ सिरप के बारे में जो बहुत ही इफ़ेक्टिव है और बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। तो दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, क्या सूखी खांसी है, क्या बलगमी खांसी है, या आपको काली खांसी है, या आपको होपिंग कफ वाली खांसी है जिसमें बहुत ज़्यादा धसकने जैसी आवाज़ आती है, धूँ धूँ जैसी आवाज़ आती है, अगर आपको उस तरह की भी खांसी है तो वो भी ठीक हो जाएगी। और अगर आपको ब्रोंकाइटिस वाली खांसी है, यानी आपको सांस की नली पे सूजन है, उस वजह से आपको खांसी हो रही है, तो उसके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इसे आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ इस तरह का होता है। ये टसिस्टिन प्लस के नाम से जाना जाता है, टसिस्टिन प्लस कफ सिरप के नाम से जाना जाता है। और WSI कंपनी बनाती है, यानी स्वाबे कंपनी इसको बनाती है, जो इंडिया की कंपनी है। स्वाबे WSI कंपनी है जो स्वाबे के नाम से जानी जाती है, इंडिया की कंपनी है। और बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। और होम्योपैथिक की ये मेडिसिन है और टसिस्टिन प्लस के नाम से जानी जाती है। स्वाबे कंपनी इसको बनाती है और होम्योपैथिक की मेडिसिन है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है और बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, क्या काली खांसी है, सूखी खांसी है, बलगमी खांसी है, या आपको ब्रोंकाइटिस वाली खांसी है, या आपको होपिंग कफ वाली खांसी जिसमें बहुत ज़्यादा धसकते हैं, धों धों जैसी आवाज़ निकलती है, बहुत ज़्यादा गला दुखने लगता है, बहुत ज़्यादा सीना दुखने लगता है, बहुत ज़्यादा पेट दुखने लगता है खांस तो उसके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और दोस्तों, किसी किसी पेशेंट में ये देखा गया है कि उनको सुबह सुबह बहुत ज़्यादा खांसी उठती है, तो उसके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। दोस्तों, इसमें मैं मेडिसिन बता दूँ कौन कौन सी मेडिसिन डली और वे क्या क्या काम करती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली जो मेडिसिन डली है इसमें ब्रोनिया डली हुई है। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ब्रोनिया दोस्तों सभी तरह की खांसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन और बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें ड्रोसेरा। तो दोस्तों, ड्रोसेरा भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आपका साथों साथ गला भी दुख रहा है और आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, चाहे वो किसी भी तरह की हो, तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें इपिकाक। तो दोस्तों, ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, ख़ासकर अगर आपको बलगमी खांसी है यानी गीली खांसी है, तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है इपिकाक और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें एंटिम सल्फ। तो दोस्तों, ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी उठती है, खांसते खांसते पेट दुखने लगता है, बहुत ज़्यादा गला दुखने लगता है, क्या आपको पुरानी खांसी है, क्या आपको अभी की खांसी है, फ़िलहाल की हुई है, तो उसके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें एरिनम। तो दोस्तों, ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। एरियम दोस्तों बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, चाहे ब्रोंकाइटिस वाली है या आपको किसी भी तरह की खांसी है, सभी खांसियों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। तो दोस्तों, ये थी इसमें मेडिसिन। अब मैं इसे यूज़ करने का तरीका बता दूँ आपको यूज़ किस तरह से करनी है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको इसे इस तरह से खोल लेना है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ अंदर से इस तरह का होता है। दोस्तों, ये इस तरह का एक इसमें पेपर भी निकलता है, इन्फॉर्मेशन पेपर। और दोस्तों, एक कांच की फ़ाइल होती है और ये 100 ml की फ़ाइल होती है, कांच की फ़ाइल होती है। वैसे इसका बड़ा पैक भी आता है, लेकिन आप पहले छोटा यूज कीजिए। दोस्तों, ये आपको इसे इस तरह से खोल लेना है और सिंपल से खोल कर, अगर आप एडल्ट हैं, आपकी एज 12 साल है, तो आपको इसकी 2-2 ढक्कन सुबह शाम दोपहर भी ले सकते हो। दोस्तों, आप सुबह शाम दोपहर भी ले सकते हो। अगर आपको बहुत ज़्यादा शिकायत है खांसी की और बहुत पुरानी खांसी है, तो इसकी सुबह शाम दोपहर ले लीजिए। और दोस्तों, अगर आपको खांसी ज़्यादा पुरानी नहीं है, 1 महीना 15 दिन की है, तो आपको इसकी 2-2 ढक्कन सुबह शाम लेना है। और पुरानी है खांसी तो 2-2 ढक्कन सुबह शाम दोपहर लेना, तीनों टाइम लेना, अगर आपकी एज 12 साल से ऊपर है। और दोस्तों, अगर आपकी एज 12 साल से कम है और या आपकी एज 5 साल के और 12 साल के बीच में है, तो 1-1 ढक्कन सुबह शाम लेना है इसकी। और दोस्तों, जिन बच्चों में जो 1 साल के बच्चे होते हैं, 2 साल के बच्चे होते हैं, उनको आधी आधी चम्मच दे सकते हैं। अगर आप उनको किसी भी तरह की खांसी है, बच्चों को किसी भी तरह की खांसी है, तो उनके लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। इसे दोस्तों 1 साल के बच्चे को भी दे सकते हैं, 6 महीने के बच्चे को भी दे सकते हैं, 2 साल के को भी दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, इसके इफ़ेक्ट ही इफ़ेक्ट हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कितनी भी एज है आप दे सकते हो। अगर आपका बच्चा 6 मंथ का है या 1 साल का है, तो आप उसका आधा आधा चम्मच, जो छोटी चम्मच होती है, आधा आधा चम्मच सुबह शाम दे सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट देगा और बहुत अच्छा काम करेगा। अब दोस्तों, इसकी MRP की बात कर लेते हैं।
तो दोस्तों ये 75 रुपये का आता है, ओनली 75 रुपये MRP का आता है। ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, सस्ता ही है और आपको होम्योपैथी के किसी भी मेडिकल पर उपलब्ध मिल जाएगा, आसानी से ख़रीद सकते हो आप। ये बहुत ही इफेक्टिव सिरप और बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, सभी तरह की खांसियों के लिए बहुत ही इफेक्टिव और बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं तब भी नई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों अगर आपको होम्योपैथी की कोई सी मेडिसिन की जानकारी लेनी है तो मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं तुरंत रिप्लाई दूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।